नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे घरेलू उपचार चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको खांसी रोग को किस प्रकार रोका जाए उसके लिए कुछ नुस्खे बताने जा रहा हूं, जिसकी मदद से आप खांसी रोग को बिल्कुल खत्म कर देंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा कि खांसी रोग यूँ तो एक आम रोग है, लेकिन अगर ये ना खत्म हो तो इससे टीबी का रोग भी बन जाता है। तो उसे समय से हमें ख़त्म कर देना चाहिए ताकि आगे जाकर हमें टीबी रोग का सामना ना करना पड़े। उसके लिए कुछ नुस्खे बता रहा हूँ। पहला नुस्खा है आंवला का इस्तेमाल करेंगे। उसके लिए सूखे आंवले को पीसकर उसे छान लें। सुबह शाम आप 2 चम्मच शहद में मिलाकर सेवन करें। आप देखेंगे कि अगर प्रतिदिन आप 2-3 दिन ऐसा करेंगे तो आपकी खांसी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। इसके अलावा आप अंगूर की मदद से भी अपनी खांसी का रोग दूर कर सकते हैं। क्योंकि अंगूर एक मौसमी फल है, इसलिए इसको उन दिनों में ही इस्तेमाल किया जा सकता है जब इसकी फसल होती है। तो आप अंगूर सुबह उठकर 200 ग्राम प्रतिदिन खाने से खांसी रोग से मुक्ति मिल जाती है। अंगूर खाने के पश्चात कभी भी आप पानी मत पीजिएगा, क्योंकि इससे शक्ति कम हो जाती है। इसके अलावा तीसरा नुस्खा है नींबू का। आप जब कभी खांसी का दौरा तेज हो जाए, अगर खांसी नहीं रुक रही है, तो आप उसमें नींबू काटकर उस पर काली मिर्च, काला नमक पीसा हुआ डालकर चूसने से खांसी तुरंत रुक जाती है। इसके अलावा मैं आपको चौथा नुस्खा बता रहा हूँ। उसके लिए आपको मेथी का इस्तेमाल करना है। सूखी मेथी के दाने पानी में उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो उसे भून लें और 1 चम्मच शहद मिलाकर पी जाएं। आप ऐसा 3-4 दिन करेंगे तो आप देखोगे कि आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा 5वां जो नुस्खा है उसमें आप सौंफ का इस्तेमाल करेंगे। सौंफ, मुलट्ठी, अजवाइन तीनों को 100 ग्राम की मात्रा में ले लें और आधा लीटर पानी में इसे उबाल लें। तब तक उबालें जब तक पानी आधा ना रह जाए। फिर उसको अच्छी तरह से छन्नी की मदद से छान लें और आप अगर चाहते हैं तो उसे कपड़े में भी छान सकते हैं और अच्छी तरह से उसे निचोड़ लें। अब इस रस को आपने इसमें मिश्री डालकर मिलाकर मिक्स कर लेना है और आप दिन में 3-4 बार इसे पीते रहें। आप देखोगे कि एक ही हफ्ते में आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसका आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे खांसी रोग को किस प्रकार ठीक किया जाए उसके लिए कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे, जिसकी मदद से आप खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। यदि ये नुस्खे आपको पसंद आए हों तो हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस पे कमेंट कीजिए कि आपको कैसी लगी है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यह बिल्कुल फ्री है। इस पे हम अच्छे नुस्खे डालते रहते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।